सब लोगों की तरह आप भी सोच रहे होंगे कि कब सब कुछ नॉर्मल होगी, कब ये वैक्सीन निकलेगी वगैरह वगैरह। अरे नहीं नहीं, मैं वैक्सीन किचन में नहीं बनाने वाली हूँ। वो तो दुनिया की ग्रेट रिसर्चर्स ऑलरेडी इस काम पे लगे हुए हैं। होप उन्हें जल्दी ही सक्सेस मिल जाएगी। आज हम जो बनाने वाले हैं वो है काढ़ा। सर्दी, खांसी, जुखाम से आपको राहत दिलाएगी ये काढ़ा। अनजाने वायरस से लड़ने की शक्ति भी जुगाएगी ये। आज हम जो काढ़ा बनाने वाले हैं उसका प्राइम इंग्रेडिएंट्स है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते से ही हमें मेन मेडिसिनल गुण मिलेगी। तुलसी के पत्ते हमारी मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। तुलसी कंटेन्स विटामिन सी एंड एंटीऑक्सीडेंट्स। ये एक नेचुरल हेडेक रिलीवर है। ये माइग्रेन पेन में भी आराम दिलाती है। तुलसी के पत्ते आयुर्वेदा मेडिसिन जो फीवर के लिए बनते हैं उसका प्राइम इंग्रेडिएंट्स है। इससे वायरल, बैक्टीरियल, फंगल इन्फेक्शन से भी छुटकारा मिलती है। तुलसी वेरियस रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर लाइक ब्रोंकाइटिस एंड ट्यूबरक्यूलोसिस को भी क्योर करती है। इट्स अ रिच सोर्स ऑफ विटामिन के जो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है बोन हेल्थ एंड हार्ट हेल्थ के लिए। तो फ्रेंड्स, इसे डालना बिल्कुल ही ना भूलें। हे व्यूअर्स, मैं रितु वेलकम करती हूँ आपको मेरी किचन में कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो आओ बनाते हैं एक ज़बरदस्त काढ़ा। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए हमें 3 कप पानी लेना है। 4 तेज पत्ते, 5 लौंग, 8 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक और 8 काली मिर्च लेना है। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो काली मिर्च को 6 कर दीजिए। अब हम इन सारी चीज़ों को क्रैश कर लेंगे। अदरक को हमने ऐसे क्रैश कर लिया है। लौंग और काली मिर्च को भी कूट लेंगे। यहाँ पे मैं 3 कप पानी ले रही हूँ। इसमें तेज पत्ता को काट के डाल दूंगी। क्रैश्ड अदरक, लौंग और काली मिर्च को भी डालेंगे। तुलसी के पत्ते को भी हमें मिलाना है। अब हम इसे बॉईल होने देंगे जब तक ना ये 1 कप में ट्रांसफॉर्म हो जाए। इसे बनने में 10 से 15 मिनट लग जाती है। परफेक्ट 1 कप। इसे हमें चाय की तरह पीना है। बनने के बाद ये थोड़ा सा कड़वा हो जाता है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी गुड़ यानी कि जैगरी मिला सकते हैं, पर बेटर रिजल्ट पाने के लिए कुछ ना ही मिलाए तो बेहतर है। इसे दिन में 2 टाइम्स लेना है, मॉर्निंग एंड बिफोर सनसेट। पर एक बात का ध्यान रखिएगा, खाने की तुरंत बाद इसे नहीं पीना है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आशा करती हूँ इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। इंग्रेडिएंट्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को फॉलो कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए नेक्स्ट वीडियो आपको कौन सी रेसिपी के ऊपर चाहिए। मैं वो बनाने की ट्राई करूँगी। मैं हर वीक ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ, तो अगर आप मुझे सब्सक्राइब नहीं करोगे तो ऐसा हो सकता है कि मेरी आने वाली वीडियो आप मिस कर दो। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे आपको ऐसे ही वीडियो मिल जाएगी। तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी, बी फूडी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।